राम राम सारे भाइयों ने तुम सब तो स्वागत है तो नई वीडियो में भाई। सुबह सुबह अपना अलाप पे बैठे हैं और भाई आज चलते हैं अपना टायर एक्सचेंज करते हैं। ट्रैक्टर थे टायर ने बोल देंगे 16 टायर डालेंगे उसमें और भाई ट्रैक्टर अपना सेल कर रहे हैं और भाई दूसरे ट्रैक्टर लाएंगे। हमें टर्बो सक्सेस ना हुई वैसे तो तभी ना हुई, वैसे टर्बो सक्सेस ना हुई तो अपने पलवल ले जाएंगे एजेंसी पे दिखाएंगे तो आप और देते हैं। लो भाई 2-3 दिन से बाहर चल रहे भाई, ट्रैक्टर एजेंसी में बताए 2-3 काम निपटाए और अब उतारते अपने फ्रंट टायर, बैक टायर और भाई बम्फर और भाई म्यूजिक सिस्टम तो जब उतारेंगे जब भाई ट्रैक्टर परवल पहुंच जावे तो और वहीं उतरवा देंगे शॉप पे तो ही चढ़ा लेंगे दूसरे ट्रैक्टर में। ये भाई देखो लोग लास्ट बार चेक कर ले तो फिर भाई अपना ट्रैक्टर हमें ऐसी लोग में बहुत दिन पीछे मिले तो हम 10-12 दिन में चलो देखते हैं जो भी होता अपना देख रहे हैं जैसे भी। लो भाई एक टायर तो खोल दियो अपनो ढिल्लो कर दियो पल्ले और खोलना बीच में जेट लगाया हो हमारे और देखते हैं दोनों ने खोलते अपना दोनों एक्सचेंज करते। लो भाई इस टायर तो और खोल ले जो दिखाते हैं तमें तीसरो सो भी अपना फिर ट्रैक्टर भाई पलवल ले जाएंगे अपने म्यूजिक सिस्टम तो तुम करवाना हो हमारे पलवल ले जाना हो। लो भाई दोनों टायर खोल दिए अब इनते चेत चढ़ाते और ओट लगा दे पिछले टायर ते दोनों ते ओट लगा नहीं तो तेरी छोटी छोटी लगा दे और भाई उतारे पीछे अपना छोटे टायर चढ़ा देंगे छोटे टायर जो हम पहले चढ़ रहे और फिर पिछले ने और बम्फर उतारना रह जाए तो बस चलो देखते हैं क्या होता है। हमारे जीवन में भाई इतनी दिक्कत बनी पड़ी है ट्रैक्टर इतनी दूर ले दे 15,000 खर्चा दो फिर टर्बो सक्सेस नहीं भाई टर्बो हटवाई तू तो महिला भाई बढ़िया हो टर्बो हटा दी नहीं तो दे पीछे तो ही ना हटावे भाई जो ट्रैक्टर में मजा ही ना आ रहा हो तो भाई टर्बो तो हटवानी पड़ी 50,000 लगा दिए फिर मजा ना आ रहा। अब देखते हैं टायर खोलते हैं स्पेशल एडिशन तलाश में है पुराना मिल तो 1-8 साल चलो तो पुराना ले लें नहीं तो नया तो है ही है भाई या महीना में नया ले ही लेंगे 26 से मारता तो दे तो बदलते टायर मिलते हैं आपसे। दूसरे के बोल्ट खुल गए हैं दूसरा उतार दें और उतारो उतारो जल्दी दूसरा को हटा दिया भाई जो कमेंट करके बताओ इसमें डाले नहीं डाले अगले वाले टायरों को पिछले तो नहीं आएंगे पहले क्या था अब कैसा लग रहा है। सब किस्मत का खेल है कितना मस्त लग रहा था। आ जाएंगे 18 के हैं हाइट देखियो आई सर कहाँ पहुंच जाएगा लगा लगाओ जल्दी लगाओ ठंड बहुत पड़ रही है बहुत मेहनत कर रहे हैं बच्चे। तो भाई फ्रंट टायर उतार दे दोनों और बम्फर उतार दे पहले पिछले टायर उतार दे जब बम्फर उतार दे बैठ अब इन्हें टाइट कर दे जय तो उतार दे चल रहे उतार फटाफट
और भाई ये रे टायर इन भीतर दे दिन 2-4 दिन ते दो तो इन आई सर में तम तमेंट कर दो बताओ जहाँ पे ज्यादा तमेंट आई सर में डाल दिन इन टायर ने गाई देख लो दो हमें तो ऐसे उतार करना पर आई सर में डाल देंगे। लो भाई अगले टायर उतार दिए पिछले न उतारा पल्ली ओट हटा रे थोड़ा सा आधे तो डाले बस इन ई टर्न पे धरो ना मतलब जेत ना उतरे हाइट ज्यादा है जा ट्रेन की बात वजह से आधे तल ले चल तू आधे ले अरे सेल्फ मार ले बेस बेस अब ओट आदि बेस ओट ना हटाई होते लो भाई पिछले न उतारे देखते हैं अब पिछले थी और भाई जो भी है वह सही है वह चलो अपना हमारा तो अब ये टायर जिनने पिछले हमने वाद दे दिए फौजी तुम जानते हो तो जहाँ में रीड ते टूर्नामेंट करवायो वाद दे दिया मैंने तो सिलपट कर दी तो चल कोई बात ना देख लेंगे सिलपट कर दिए तो इन्हें और दे दें इन्हें लगा देंगे पहले ऐसे उतारते हैं 18 तो ये धरेंगे जब इन्हें लगाएंगे ठंड में 50 हाथ मारो ओए अच्छा तो आई उतार दियो ना ओए ओए उतार दियो वालिया लो भाई देखो कितना दे पे 18-3 में अभी और नीचे है तो जैसा तुम ट्रैक्टर सही बैठ जाओ तो 16-3 में चढ़ा दे देख तो धनो ही रह जाओ तो फिर भी तुम्हारे गार्डन में चलो तो ही ना देखते हैं और क्या होता बहुत मेहनत कर रहे हैं भैया वाला इतनी ठंड में लग रहे हैं सुबह ही वक्त ही और लग गया टर्बो देख रहे हो क्या बड़ी टर्बो लग रही है अब क्या टर्बो हम लगा के देखेंगे हम सक्सेस होगी ना होगी यहाँ में तो खैर हुई ना 5 सिलेंडर है लो भाई दूसरा टायर भी उतार दिया और ये धरती में दे दो दब दे आते नीचे आओ ठा में ये पर एक छोरा खड़ा हो जाओ भाई बाल लगा दे काट देंगे बंदा को वो देखिए इंटरनेट निकल आई था अपने आप एकदम गया बताओ फिर काटो ऐसे सीधा हो तो ना उन डाला तो गोवा के बीच में डाला तो लोरी ने घुमाया कर मैं गोवा जा रहा हूं गोवा छोड़ जा रहा हूं गोवा जा रहा हूं यार गोवा तो आप ही दो दोबारा जा रहा हूं कौन रवि कच्चा चारों टायर उतार दिए बम्पर उतारना रह दो लोचे ताट चल लो देखो क्या अजीब सा लग रहा पर तो ही ना यार जो होता है सब भले तो नहीं आए हुए नए ट्रैक्टर आवे तो नए में टच भी करो अपने में चलो यार उतार दिए चारों टायर ये ले बम्पर उतार रहे हैं पीछे तो टूटे पीछे थे देखो किस रो ना अभी तो चलो करते हैं यहाँ तो हम एप्पल वाले चले फिर टायर ने भी भीतर ले जा भाई बम्पर से 4 वोल्ट खोल दिए
और भाई अभी आता रहे सम्राट तो वीडियो बना ला आजा। लो भाई बम्पर उतार दियो और देखते हैं क्या होता। पलवल ले जा दे 2-3 तेरे बाउल है बढ़िया ले ले। लो भाई उतार दियो अपना ट्रैक्टर लुच्चा था चल लो और भाई कर दिए सिंपल जैसे पहले। लो भाई चलते हैं तो पलवल की तरफ अपने ट्रैक्टर सौदा धरी लियो। चलो अब तंबर लिए युवा पहुँचते हैं ट्रैक्टर तरवाते भाई फिर देखते हैं एजेंसी में दिखाएंगे और फिर जा दिन लाए लेते बाद की डेट बता देते अभी 20 से मारता है इन्होंने। चलो मिलते हैं आपसे।